हायर का 259 लीटर 3 स्टार फर्स्ट फी कन्वर्टेबल रेफ्रिजरेटर, 3 स्टार BW रेटिंग और इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ साथ कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी भी इसमें देखने को मिलता है। गाइस, अगर आपको कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी के बारे में नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी की मदद से आप किसी भी रेफ्रिजरेटर के फ्रीजर सेक्शन को फ्रिज सेक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो। यानी अगर आपको कभी जरूरत पड़े तो आप पूरे रेफ्रिजरेटर को सिर्फ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स और दूसरे फूड आइटम्स को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। हायर के इस रेफ्रिजरेटर में आपको 5-in-1 कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी देखने को मिलता है। इससे ट्विन एनर्जी सेविंग मोड बिजली की काफी बचत करता है। टर्बो आइसिंग टेक्नोलॉजी फास्टर आइस मेकिंग में काफी मदद करता है। एंटीबैक्टीरियल गैस्केट बैक्टीरियल ग्रोथ को प्रिवेंट करता है। इस रेफ्रिजरेटर में आपको टफन ग्लास शेल्व्स देखने को मिलता है। इससे रीसेस हैंडल आपको एक एस्थेटिक और एलिगेंट फील देता है। इसमें आपको सेफ क्लीन बैग भी देखने को मिलता है फॉर सेफ्टी। गाइस, इस रेफ्रिजरेटर के साथ आपको 1 साल की प्रोडक्ट वारंटी और 10 साल की कंप्रेसर वारंटी मिलती है। गाइस, ये रेफ्रिजरेटर सिर्फ और सिर्फ 24,000 रुपीज के आसपास अवेलेबल है। दिस इज नो डाउट अवेलेबल रेफ्रिजरेटर। अंडर 25,000 अगर आपको एक कन्वर्टेबल रेफ्रिजरेटर चाहिए देन ये रेफ्रिजरेटर आपके लिए सही चॉइस है।